फ्रेंड्स, क्यों हम अपनी नेगेटिव यादें और नेगेटिव इमोशंस का बोझ लेकर जीवन भर जीते रहते हैं, और क्यों हम अपनी पॉजिटिव चीज़ों को जल्दी भुला देते हैं? वो इसलिए कि हम पॉजिटिव चीज़ों को तो टेक इन फॉर ग्रांटेड लेते हैं, उन्हें इसलिए महत्व नहीं देते। ये सब होता है हमारे ब्रेन्स में जो न्यूरॉन्स का नेटवर्क है, उन्हें बायोलॉजिकली जीन्स में मिला है नेगेटिविटी के प्रति बायस रहना, यानी नेगेटिविटी इज़ मोर इम्पॉर्टेंट देन पॉजिटिविटी। जब एक बच्चा पैदा होता है और करीब 3 महीने का हो जाता है, तो केवल सोशल स्माइल देता है, उसमें नेगेटिविटी छू तक नहीं गई होती है। पर धीरे धीरे जैसे करीब साल भर का हो जाता है, उसे खूब पता है कि कौन हमें प्यार करता है, किसकी गोद में जाना चाहिए, किसकी में नहीं जाना चाहिए। मदर की टोन पकड़ लेता है, कब वो नाराज़ है, कब वो खुश है। तो इस तरह से चीज़ें डेवलप होती रह जाती हैं। इसकी शुरुआत हुई थी जब हमारे पुरखे आदि मानव थे, वो नेगेटिविटी को यूज़ करते थे अपनी सेफ्टी के लिए, डेंजरस चीज़ों को भांपने के लिए, कि इस इलाके में बिल्कुल नहीं जाना क्योंकि यहाँ डेंजर है, दूसरे कबीले वाले हैं, या इस इलाके में जानवर हैं, या नदी में बाढ़ आती है, या ये पेड़ जहरीला है। परंतु अब तो दो आदमी आमने सामने बैठे नहीं कि गॉसिप शुरू हुई, पर निंदा परम सुखम। फ्रेंड्स, न्यूरो साइंटिस्ट्स का कहना है कि जैसे हमारे शरीर पर कोई घाव हुआ, वुंड हुआ, उसका जो पेन है हमारे ब्रेन में अमिगडाला और हिप्पोकैम्पस महसूस करते हैं, उतनी ही इंटेंसिटी के जो हमारे नेगेटिव इमोशंस हैं, वो जब हमें पीड़ा देते हैं, तो वो भी हमारे हिप्पोकैम्पस और अमिगडाला में उतनी ही इंटेंसिटी की पीड़ा देते हैं। फ्रेंड्स, दो वुंड का पेन और इमोशन का पेन दोनों कॉर्टिजोल रिलीज़ करता है, जो होता है स्ट्रेस हार्मोन, और वो हमारे शरीर को बहुत नुकसान पहुंचाता है। हमें समझना होगा कि नेगेटिव इमोशंस हमारा जीवन के प्रति आउटलुक चेंज कर देते हैं, हमारा बिहेवियर चेंज कर देते हैं, हमारे रिलेशनशिप से स्पॉइल करते हैं। हमें अपने आप पे दया नहीं करनी चाहिए, अपने आप को शाबाशी देनी चाहिए कि हमें जीवन में क्या क्या उपलब्धि हुई है। नेगेटिव चीज़ों को हमें लेसन फॉर लाइफ लेना चाहिए कि ये हमारी गलती हुई है, हम रिपीट ना करें, और किसी और ने हमसे कहा है तो उसके कर्म उसके साथ। तो प्लीज़ अपने आप को प्यार करें। सेल्फ लव इज़ वेरी इंपॉर्टेंट।